Nobody told me this कि एडिटिंग इतना ज्यादा इजी हो जाएगा until I found this one application. 100 से ज्यादा साउंड इफेक्ट, वो भी एक सिंगल एप्लीकेशन में. कार्टून, फनी, मशीन, रिंगिंग, सब कुछ ऑलरेडी फोल्डर्स में प्रॉपरली डिवाइडेड. मतलब ना गूगल से डाउनलोड करने का झंझट, ना उसके लिए अलग से फोल्डर बनाने का झंझट. जो भी साउंड इफेक्ट चाहिए वो डायरेक्टली एप्लीकेशन से मिल जाएगा. एंड स्पेशली अगर आप एक न्यू कंटेंट क्रिएटर हो, बिगिनर हो, तो ये एप्लीकेशन आपके लिए एक परफेक्ट एडिटिंग टूल है. सिंपल भी है, फास्ट भी है, एंड मोस्ट इंपॉर्टेंटली टाइम सेविंग है. कमेंट करो SFX, मैं आपके साथ एप्लीकेशन का लिंक शेयर कर दूंगा. एंड फॉलो माय पेज फॉर मोर सच ग्रोथ वीडियोस एंड एडिटिंग टिप्स एंड ट्रिक्स. दैट्स इट फॉर द टुडेस वीडियो, एंड टाइम टू शो अप अगेन टुमारो. बाय बाय.